अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, हालातनामा में खुशामदीद। नाजरीन, आपने आज से पहले हवा में उड़ते हुए जहाज, हवा में उड़ते हुए परिंदे और सड़क पे दौड़ती हुई गाड़ियां तो देखी होंगी, लेकिन अब यूएई इस ख्वाब को हकीकत में बदलने जा रहा है, जहां पे आप हवा में उड़ती हुई गाड़ियां भी देख सकेंगे 2025 तक। जी हाँ नाज़रीन, इससे पहले यूएई अप्रैल 2024 में दुनिया की सबसे बड़ी सेल्फ ड्राइविंग कार रेस का इनेकाद करने जा रहा था, जिसके बाद यूएई इरादा रखता है कि 2025 में वो दुनिया की सबसे पहली फ्लाइंग कार रेस का भी इनेकाद करेगा। माका फ्लाइट, जो कि हाइड्रोजन पावर्ड फ्लाइंग कार बनाने वाली कंपनी है, उसकी शराकत से यूएई और कुछ अदर कंट्रीज इस रेस के इनेकाद का इरादा रखती हैं। फ्लाइंग कार जो कि $2 मिलियन कॉस्ट करेगी और 250 किलोमीटर पर आवर विदाउट कार्बन डाइऑक्साइड ये भाग सकती है। इस रेस का इनेकाद का ख्वाब माका फ्लाइट के सीईओ और यूएई मिलकर इसको शर्मिंदा ताबीर कर रहे हैं और इसमें कुछ अदर कंट्रीज ने भी अपना इंटरेस्ट शो किया है। इस रेस का इनेकाद रेड बुल की शराकत से किया